जी के साथ उनके इस मिशन में खड़ा हूं। जब कर्नाटक में मोहब्बत का शोरूम खुला तो मैंने एक नज्म कही थी, मैं वो आपको सुनाता हूं। हाँ सुनाता हूं, आप जब नीचे से इरशाद कहते हैं तो अच्छा लगता है, वही उतना सुनने के लिए मैं एक लम्हे के लिए रुक गया था कि हर भारतवासी की चाहत जीत गई कर्नाटक में, नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में, हर भारतवासी की चाहत जीत गई कर्नाटक में। पहला बंद पढ़ता हूं कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया। अगला जो मिसरा है वो अगर लगे कि हाँ बहुत सलीके से बात कही गई है तो कोई भी हाथ खामोश नहीं रहेगा। आपकी तालियों का शोर अपने बड़े से महल में बैठे हुए इस मुल्क के हाकिम तक जाएगा, मैं जानता हूं। मैं यहां से वहां तक पुकारता हूं आपको कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया, नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया, लाखों वाले सूट से एक टी शर्ट हमारा जीत गया, कि नफरत छोड़ो भारत जोड़ो वाला नारा जीत गया, लाखों वाले सूट से एक टी शर्ट हमारा जीत गया, एक तपस्वी सच का दामन थाम अकेला निकला था, सब झूठों की हार हुई और एक बंजारा जीत गया, कि उसकी जिद और उसकी बगावत जीत गई कर्नाटक में, नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में, नफरत हारी और मोहब्बत जीत गई कर्नाटक में। और ये जो डराना चाहते हैं हम तो उनसे कह रहे हैं, आप यहां बैठे हैं, कई ऐसे मौके आए जब 6-7 फीट की दूरी पर प्रधानमंत्री जी खड़े होकर भाषण देते हैं और इधर 6-7 फीट की दूरी पर हम लोग खड़े रहते हैं। एक दिन तो ऐसा भी था कि प्रधानमंत्री जी उधर भाषण दे रहे थे, बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे और इधर 6 फीट की दूरी पर खड़े होकर के हम कह रहे थे कि मोदी अडानी भाई भाई देश बेचकर खाई मलाई। हम लगातार नारे लगा रहे थे और हम ये कह रहे थे कि मोहब्बत भाईचारे के दीवाने दिन ही लौटा दो, वो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लौटा दो, ये अच्छे दिन तो अंबानी अडानी को मुबारक हो, हमें ऐसा करो साहेब पुराने दिन ही लौटा दो, वो पुराने दिन जब लोगों में मोहब्बत थी। आज एक डर का माहौल है, डराया जा रहा है, कहीं एजेंसियों के जरिए, कहीं पुलिस के जरिए, कहीं अपने कार्यकर्ताओं के जरिए ये साजिश ये हुकूमत हमें डराना चाहती है। लेकिन मैं राहुल गांधी के सिपाही की हैसियत से यहाँ खड़ा हूं और कहना चाहता हूं कि राहुल जी ने एक नारा दिया कि डरो मत, मैं उसे एक नज्म बना करके आपके सामने रखता हूं कि वक्त के हाकिमों बादशाहों सुनो। अभी तक जो कुछ था वो सब सियासत थी, अब जो पढ़ रहा हूं वो शायरी है, और शायरी है तो फिर आप शायरी की तरह सुनेंगे, मुझे पूरा यकीन है। एक बार मुझे बताइए कि आप नज्म सुनने के लिए तैयार हैं? के वक्त के हाकिमों बादशाहों सुनो, जुल्म की फौज के सरबराहों सुनो, कातिलों के सभी खैर खाहों सुनो, ऐ सियासत के मगरूर शाहों सुनो, मत समझना डराने से डर जाएंगे। भिवंडी वालों तैयार रहना अगले मिसरे के लिए, कि मत समझना डराने से डर जाएंगे, मत समझना डराने
कि हमने ज़मज़म दिया, आबे गंगा दिया। क्या खूबसूरत माहौल था। नाना पटोले साहब माइक पर आए, 2 लफ्ज उन्होंने बोला और उधर अजान शुरू हुई और वो उसी खामोशी के साथ खड़े रहे। और बाद में जब उन्होंने बोलना शुरू किया तो ये कहा कि ये शुभ संकेत है, ये अच्छी बात है कि मैंने इधर बोलना शुरू किया, उधर अजान शुरू हुआ। ये है हमारा भारत, ये है हमारा हिंदुस्तान, जिसे कुछ ताकतें चाहती हैं कि बंट जाए, अलग अलग हो जाए, लोग बंट जाएं, एक दूसरे का सम्मान ना करें। नहीं, हमारे पुरखों ने बड़ा खून पसीना देकर के इस मुल्क को सजाया है, संवारा। मेरे भाई, अब हालात क्या हो गए हैं कि जो गाली चौराहों पर दी जाती थी वो देश की पार्लियामेंट में दी जाने लगी है। हालात यहां आ गए हैं, लेकिन डरना नहीं है, बल्कि अल्लाह ऐलान ये कहना है कि हमने ज़मज़म दिया, आबे गंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया, तुमने एक रंग के ख्वाब देखे मगर। ये जो 3 रंग हैं हमारे सर पर, हरा सफेद केसरिया, ये तीनों रंग आप देखिएगा और मेरे ये मिसरे सुनिएगा कि हमने ज़मज़म दिया, आबे गंगा दिया, तुमने भारत को दंगा ही दंगा दिया, तुमने एक रंग के ख्वाब देखे मगर, हमने हिंदुस्तान को तिरंगा दिया। ये तिरंगा बदन पर लपेटे हुए, ये तिरंगा बदन पर लपेटे हुए, एक दिन इस जमीन में उतर जाएंगे, मत समझना डराने से डर जाएंगे, अब के सारी हदों से गुजर जाएंगे। अगले जो 7, 8, 9, 10 मिनट बचे हैं, मैं आखिर में एक नज्म आपको सुना करके आपसे विदा लूंगा। एक नज्म जो इन दिनों में मेरे दिल के बहुत करीब है, मैं वो आपको सुनाता हूँ। उस नज्म का उन्वान है लाल किला। इस बीच पूरे मुल्क में एक माहौल बनाया गया है, कभी ये नाम बदल दो, कभी वो नाम बदल दो, कभी कुछ कर दो, काम कुछ मत करो, बस या तो अपने नाम का ठप्पा लगाओ या नाम बदल दो। मैंने एक नज्म कही, मैं अगले 7, 8 मिनट में आपसे विदा लूंगा उस नज्म को सुना करके। मैं एक बार फिर से आपकी मोहब्बत को सलाम करूंगा भिवंडी वालों। आपने जो शानदार इस्तकबाल किया, जो दुआएं दी, जो मोहब्बतें दी, उसके लिए एक बार फिर से आप सारे लोगों को बहुत सलाम। और बुनकर भाइयों, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ये जो लड़ाई है बुनकरों की, वो बहुत बड़ी है, और ये लड़ाई हम सिर्फ आज भिवंडी में भाषण देकर के नहीं छोड़ेंगे, इस लड़ाई को लेकर के पूरे मुल्क में जाएंगे। और आपने 2024 में हमारी सरकार बनाई तो हम आपसे वादा करते हैं कि जो कैपिटल सब्सिडी 30% दी जा रही थी, उसे फिर से रिस्टोर की जाएगी, उसे बहाल किया जाएगा। और बिजली की जो समस्या है, वो सबसे बड़ी समस्या है यहाँ के लोगों के लिए, उस समस्या को भी दूर किया जाएगा। मैं आखिर में नज्म सुना के आपसे विदा लेता हूँ। मैं लाल किला हूँ। जब मैं दिल्ली में कभी गाड़ी लेकर के निकलता हूँ और उस इमारत के इर्द गिर्द घूमता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है वो दीवारें मुझसे कुछ कह रही हैं। उन दीवारों का दर्द सुनता हूँ और उसे एक नज्म में ढालने की कोशिश करता हूँ। जो लोग जहाँ भी खड़े हैं, एक बार मुझे ताली बजा करके इस नज्म के लिए माहौल दें। मैं अगले 6-7 मिनट में आपको ये नज्म सुना के सफर तमाम करता हूँ। मैं लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ। मैं लाल किला, लाल किला, लाल किला हूँ, मैं लाल किला हूँ। थोड़ा सा और जिंदगी के साथ आपको इसे सुनना पड़ेगा। मैं फिर से इसका मुखड़ा पढ़ता हूँ। मैं लाल किला हूँ, हिंदुस्तान में तुझे तोहफे में मिला हूँ। मैं लाल किला,
समेटे। मैं इंदिरा के जज्बे सा फौलाद रहूंगा, आबाद था आबाद हूँ आबाद रहूंगा। मैं हिंद के हर शख्स की चाहत का सिला हूँ। मैं लाल किला लाल किला लाल किला हूँ। और आखिरी बन के आपकी दुआएं कि बेशर्म सियासत की मैं तहरीर नहीं हूँ। सुन ले ऐ हुकूमत तेरी जागीर नहीं हूँ। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता। मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। अब वो साथी जो बैठे हैं और वो साथी जो खड़े हैं, सबको पुकारता हूं अगले मिसरे में। आपकी धड़कनों की तर्जुमानी हुई हो तो भिवंडी वालों मुझे दुआओं के साथ विदा करना। मैं एक किसी रंग का हो ही नहीं सकता। नफरत के समंदर में मैं खो ही नहीं सकता। अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। और जो अगला मिसरा है वो अब पुकारता है आपको कि अंदाज मेरा मस्त मलंगा ही रहेगा। गुंबद पे सदा मेरे तिरंगा ही रहेगा। वो फूल हूँ जो